काम है का? वॉशिंग मशीन ने काम ही खत्म कर दिए। खुदा गारत करेंगे हमारे घर का चूल्हा ही ठंडा कर दिया। धोबी को धो दिया है लोगों ने दिमाग से। बंद कर अपनी मनहूस बकवास। गरीब आदमी पहले पेट भरता है, बाद में सफाई का सोचता है। अब्बा 10 काम खत्म हो गए या बदल गए, हमें वक्त के साथ चलना चाहिए।